साथियों, मैं सीमा गुप्ता आज आप सभी के बीच समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा के संबंध में भी तमाम महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध कराने वाली हूँ, जिसके माध्यम से आप सभी के बीच जो बार बार संशय हो रहा है कि क्या समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए टाइपिंग टेस्ट देना होता है, क्या समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का फॉर्म हम एक साथ भर सकते हैं, आदि तमाम जो प्रश्न हैं, उन तमाम प्रश्नों के क्रम में आज मैं आप सभी के बीच बताने वाली हूँ कि यदि आप समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, टाइपिंग जानते हैं और टाइपिंग नहीं जानते हैं, फिर आपके पास क्या विकल्प है। साथियों, जैसा कि मैं आप सभी को अवगत करा चुकी हूँ कि प्रदेश की सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश शासन में समीक्षा अधिकारी परीक्षा में यदि आप सफलता के लिए रणनीति बना रहे हैं, तो लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा में समीक्षा अधिकारियों के लिए टाइपिंग टेस्ट नहीं लिया जाता है, जबकि सहायक समीक्षा अधिकारी के पद के लिए टाइपिंग टेस्ट की अनिवार्यता होती है। तो अब आज आप सभी का ये जो क्वेश्चन था कि क्या टाइपिंग टेस्ट समीक्षा अधिकारी को भी देनी होगी लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा में, तदुपरांत वे सफल होंगे, तो आज आप सभी के बीच ये कन्फ्यूज़न समाप्त हुआ। लेकिन यदि आप समीक्षा अधिकारी के साथ साथ सहायक समीक्षा अधिकारी के पद के लिए विकल्प दिए हुए हैं, तो आप सभी से टाइपिंग टेस्ट लोक सेवा आयोग द्वारा अवश्य ही लिया जाएगा। और ये टाइपिंग टेस्ट कब लिया जाता है? ये टाइपिंग टेस्ट प्रारंभिक परीक्षा जब हो जाता है और जब सफल अभ्यर्थियों की सूची आती है और मुख्य परीक्षा हो जाता है, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट उन लोगों का लिया जाता है जो सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा से संबंधित विकल्प का भी चयन किए होते हैं। तो साथियों, यदि आप टाइपिंग टेस्ट जानते हैं और आप सभी के बीच अर्थात ओ लेवल की डिग्री के समकक्ष जो तमाम डिग्रियां हैं वे मौजूद है, तो आप समीक्षा अधिकारी के साथ साथ सहायक समीक्षा अधिकारी संबंधित विकल्प पर भी अवश्य ही टिक लगाएंगे, क्योंकि साथियों, हर सर्विस आपके उज्जवल भविष्य के लिए बहुत ज़रूरी होती है। जब आपका भविष्य स्थिर हो जाता है या हो जाता है कि हाँ, अब आप आगे के लिए भी कुछ कर सकते हैं, तो आपके पास राहें बहुत होती हैं, संभावनाएं सफलता की बहुत होती हैं और चिंता मुक्त होकर बस उस पर आगे बढ़ने की बस तैयारी की जाती है। तो साथियों, आप सभी यदि टाइपिंग टेस्ट जानते हैं, ओ लेवल डिग्री के समकक्ष जो अन्य डिग्रियां हैं वो रखते हैं, तो अवश्य ही आप समीक्षा अधिकारी के साथ साथ सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। और आज ये भी मैं बताऊं कि यदि आप समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सिंपल ग्रेजुएट हैं, अर्थात किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट है या होने वाली है, तो आप सभी अभी से इस परीक्षा की तैयारी आरंभ कर दें, क्योंकि साथियों, एकाएक किसी भी परीक्षा की तैयारी संपन्न नहीं हो पाती है। लास्ट मोमेंट में आपका कॉन्फिडेंस कमज़ोर न पड़े, आप अपने इच्छा शक्ति को पूर्ण क्रियान्वित कर सके, इस वजह से मैं आप सभी को यही बार बार संदेश दे रही हूँ कि यदि आप IAS PCS की तैयारी कर रहे हैं, अन्य एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहते हैं प्रतिष्ठित सर्विस में सुनिश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए, तो आप अवश्य ही समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा से संबंधित तैयारी को भी आरंभ कर दीजिए। साथियों, आप सभी के बीच मेरे द्वारा लगातार भी तमाम महत्वपूर्ण गाइडेंस क्लासेस इस परीक्षा से संबंधित लाए जाने हैं, जो कि आप सभी के लिए बेहद ज़रूरी है। तो आज का जो ये क्लास था, आज का ये जो गाइडेंस था, वो उन तमाम युवाओं के लिए था जिन्हें ये कन्फ्यूज़न था कि यदि मैं इस सब्जेक्ट से समीक्षा अधिकारी की तैयारी करता हूँ तो क्या होगा, क्योंकि कोई भी सब्जेक्ट वैकल्पिक विषय के रूप में, प्रश्न पत्र के रूप में इसमें सम्मिलित नहीं है। दूसरा, जो आप सभी के बीच क्वेश्चन ये था कि क्या विकल्प है, क्या विकल्प नहीं है, उसके क्रम में ही ये नया सीरीज आप सभी के बीच लाया जा रहा है गाइडेंस के रूप में, कि वे कौन कौन से ऐसे युवा हैं जो इस परीक्षा में प्रतिभाग कर सकते हैं, सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो इसी आशा, संदेश, विश्वास के साथ मैं सीमा गुप्ता आज आप सभी से विदा लूँगी कि आप सभी अवश्य इस परीक्षा की तैयारी जोरों शोरों से अभी से स्टार्ट कर देंगे। नमस्कार।